एक और बुरी खबर, रात वाला मैच भी नामुमकिन हो सका क्योंकि वहाँ पे बारिश ही बारिश हो रही थी वक्फे वक्फे से, तो ये मैच पॉसिबल होना नहीं था। तकरीबन 1:45 बजे फिर ऐलान किया गया कि ये मैच भी रेन की वजह से ख़त्म हो गया है। तो पहले कुछ देर तक बारिश रुकती थी, फिर शुरू हो जाती थी। अगर टास्क के करीब आते तो फिर बारिश शुरू हो जाती थी। तो इस तरह से ये दूसरा मैच इंग्लैंड के साथ भी ड्रॉ हो गया है। तो अब पाकिस्तान के लिए मुश्किलात में इजाफा है क्योंकि ये पहला मैच हार गए थे, तो सीरीज़ से कोई अच्छा फ़ायदा नहीं उठा सके थे। तो दूसरे मैच में पाकिस्तान ने खेला तो बहुत ही ज़बरदस्त खेला, इतना ज़बरदस्त कि मैच भी हार गए और बहुत बुरी तरह से शिकस्त हुई, इतना अच्छा खेले। उसके बाद जब तीसरा मैच आया तो कह रहे थे कि पाकिस्तान अच्छा खेलेगा, मगर हमें तो नहीं लग रहा था क्योंकि बारिश की वजह से मैच बच गए बेदत होने से, वरना अगर बारिश ना होती तो ये मैच भी हाथ से गया। तो अब चौथा मैच कल 30 मई को खेला जाएगा। देखते हैं कि उसमें पाकिस्तान क्या सीरीज़ बचा पाता है या फिर सीरीज़ भी हार जाता है। तो पाकिस्तान के लिए बैक टू बैक बुरी खबरें आ रही हैं, तो पाकिस्तान को इसके लिए कुछ अच्छा खासा करना पड़ेगा।